तो फ्रेंड्स देखंतु मो पाक आज गोटे ये फिलिप्स ग्राइंडर आसी तो ये फिलिप्स ग्राइंडर प्रोब्लेम कौन होउची देखंतु। तो प्रोब्लेम देखले तो ये फिलिप्स ग्राइंडर प्रोब्लेम या जाए ये चलला बेलू बहुत जोर साउंड हो माने बहुत जोर माने बहुत जोर साउंड हो। तो चलतु आपको आपण को मु आज खोलिकी देखेबी तो केमिति आपको आपण ठीक करेंगे एवं जदि आपण ग्राइंडर एमती साउंड होतबो तो आपण केमिति बिना खर्च रे ठीक कर परिबे तो से विषय रे वीडियो रे जानिबे। तो वीडियो को देखंतु कंप्लीटली तो पूरा क्लीयरली जानि परिबे कारण काहे ना एटा फिलिप्स मॉडल ग्राइंडर अछि तार खोलिबा तरीका अलगा सबु सबु ग्राइंडर ठारो ये अन्य प्रकार अछि। तो आर केमती खोला जाए तो सबु विषय रे आपन को जणेबी। तो देखंतु पछ स्क्रू आको खोली दउची तो खोली साइला परे आपन को देखौची। तो ए पॉइंट रे हमको टोटल बॉडीटा को खोलिया पड़ो आर मोटर को बाहर करिया पड़ो। तो ए जगह फास्ट कपलिंग की केमती खोलिए देखो। तो पछरे जो फैनटा लगी देखते आप तो से फैन को हाथ में धरिकी ये कपलिंग को मोड़े ये खोल ना ना देखो हाथ में भी जब टाइट हे तो आपको तार गोटे चाबी अच्छी कपुलर ओपनर चाबी गोटे अच्छी। तो ये चाबी मध्यम पछर फैन को धरिकी आपको डाण को मोड़े तो ये आमर खोलीज। तापर ए तार कनेक्शन को आपन को खोलिया पड़ो। तो ये तार कनेक्शन जो भी जहाँ लगी तो से तार कनेक्शन को आपन मार्क करेंगे। तो मार्क करके तार कनेक्शन को आपन खोलिए है। तो ये सब तार को मु खोली देउची एवं तापर आपन को मु देखौची। तो तार खोली साइला परे तो आर फास्ट ए मोटर ऊपर देखिए गोटे कवर थव प्लास्टिक रो। तो ये प्लास्टिक कवर को फास्ट खोलिया पड़ो। तो प्लास्टिक कवर खोलले तापर जाइए मोटर खोलिया पड़ो। तो फास्ट आपको खोलिकी देखो देखंतु देखंतु ग्राइंडर रु आमर 4टा तार आसथबो। तो 4टा तार रु गोटाए कॉमन थबो आउ 3टार थबो स्पीड कंट्रोल माने गोटाए रे स्पीड बुलिबो गोटाए रे मीडियम स्पीड गोटाए रे लो स्पीड बुझि पाइले। आज देखंतु से जो 4टा तार अछि तादरे ब्लैकटा होछि कॉमनटा आउ हळदियाटा ब्राउन कलरटा ग्रीन कलरटा ए 3टा को होछि स्पीड कंट्रोल स्विच। तापर देखंतु आमे एबे ए फैन को खोलिया। तो फैन को खोलिया पई मोटी प्लास नेबी। तो प्लास साहाଯ୍ୟରେ फैन बहुत सहज खोली जिवो। ए नटटा खोल देले ता ऊपर फैनटा बाहरी आसीबो हमरो। तापर देखंतु मु ए आर्मेचर को बुलाउची तो ये बहुत हमर जाम अछि हैला। तो तापर मु ए प्लास साहाଯ୍ୟରେ हमर जो फास्ट रे जो कपलरटा लागितबो ऊपर पटे जोटा बुले प्लास्टिक रो। तो ये फिलिप्स मॉडल रे एटा थ्रेड वाला कपलर थाए। तो ये थ्रेड वाला कपलर को खोलिया पे आपण प्लास साहाଯ୍ୟରେ धरिबे एवं एकरे जो ओपनर साहाଯ୍ୟରେ लॉक साहाଯ୍ୟରେ हम जदि क्लॉक वाइज मोड़िबा तो ये हमर खोली जिवो। तो आउ सबरो कोन पुश वाला थाए किंतु आर हमर स्क्रू वाला थ्रेड वाला थाए। तो आको हमें बुलेइले ही खोलिबो हैला। आको आपण जते टेकिबे तो से कपलर हमर भांगी जिवो जमा खोलिबो ना। देखो ये आमर बहुत सहज एमती ही खोला जाए फिलिप्स मॉडल कपलर। तो तापर तार ऊपर कवर को मध्य खोलिबा हैला। देखंतु आपन को चारिकोण रे 4टा नट ही देखा जाउथबो बड़ बड़ नट। तो ए 4टा नट को खोलले हमर ऊपर कवरटा खोलिबो। तो ए 4टा कवर को फास्ट खोली दउची। खोली सारी के हमें मोटर को खोलिबा किंबा आर फॉल्ट को एठी हमें समाधान करि परिया। तो से विषय रे आपन को मु आगु को जणाउची। तो देखंतु ए जगह आम तार ऊपर कवर खोलला किंतु ता ऊपर मध्य मोटर ऊपर आउटे कवर थाए। तो से कवर को खोलिया पई हमको ऊपर पटे देखंतु एठी जो 4टा स्क्रू अछि तो से 4टा स्क्रू को खोलिया पड़िबो। तो ए 4टा स्क्रू को खोलले हमर मोटर ही एबे पूरा कंप्लीटली देखा जिवो। तो देखंतु एबे ए मोटर को खोल साइला परे तो फॉल्ट आर को जगह रे हेताय देखंतु ए जो फॉल्ट ए बूस्ट जगह रे ही होइताय। तो ये फॉल्ट आमर केमिति होता है देखिए को जार रो आमर पानी लीकेज होतो। तो को जार रे आपण पानी पुरई देबे देखिए से जार रो पानी लीकेज होतो। तो से पानी लीकेज है कि आमर ए जगह रे खाई जाए। तो एठी आमर बेसी ही ए बूस खाई नहीं। तो जेति कि जस्ट टिके खाई से चलिबो कारण ये जेतबळे आमर 2टा को सुकी जाए तो माने कोन बूस एवं ए जो शाफ्ट आमर
घसी ହେଇକି ଏ ସାଉଣ୍ଡ ବାହାରେ। ତ ସେ ଜାଗାରେ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି ନା ଅଏଲ୍ ଦେଇଦେବି। ତ ମୋବିଲ୍ ଟିକେ ଭଲ ମୋବିଲ୍ ଦେଇଦେବେ ଏକର ସାଫ୍ଟରେ ଏବଂ ତା ତଳପଟ ବୁସ୍ ପାଖରେ ସେଠି ବି ମଧ୍ୟ ଟିକେ ଦେଇଦେବେ। ତ ବୁସ୍ ଦେଇଦେଲେ ଆର ଫଲ୍ଟ ପୁରା ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟେଡ଼୍ କ୍ଲିଅର୍ ହେଇଯିବ। କିଛି ବୁସ୍ ନୂଆ ପକାଇବା ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ। ତ ଖାଲି ଟିକେ ଅଏଲ୍ ଦେଇଦେବେ କାହିଁକିନା ଆର ସାଫ୍ଟ ବେଶୀ ହିଁ ଖାଇନାହିଁ। ତ ଇଏ କେମିତି ଆର ସାଫ୍ଟ ଖାଏ ଜାଣିଲେ ତ ଏ ଯେଉଁ ଆମର କେଉଁ ଜାର୍ରୁ ଦେଖିବେ ଯେଉଁ ଜାର୍ରେ ଆମର ଜିନିଷ ସବୁ ବଟା ହୁଏ ତ ସେ ଜାର୍ ତଳେ ଆମର ପାଣି ଲିକେଜ୍ କରେ। ଯଦି ଆମର ପାଣି ଲିକେଜ୍ କରେ ତ ଏଇ ଉପର ବାଟ ଦେଇକି ଆମର ପାଣିଟା ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କରେ। ତ ଭିତରକୁ ପ୍ରବେଶ କଲେ ତ ସେ ଜାର୍ ଆମର ଏ ଯେଉଁ ସେ ବୁସ୍ ଜାଗାରେ ପାଣି ଲାଗିଲେ ତ ସେ ବୁସ୍ ଆମର ଖାଇଗଲେ ତ ସାଉଣ୍ଡ ହୁଏ। ତ ଏ ଜାଗାରେ ବୁସ୍ ଭଲ ଅଛି, ଏତେ ଶୀଘ୍ର ବୁସ୍ ଖାଇନାହିଁ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଏ ଜାଗାରେ ଅଏଲ୍ ଦେଇଦେଲି। ଅଏଲ୍ ଦେଇକି ଆର କଭରକୁ ଭିଡ଼ିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଫଟାଫଟ ବୁଲେଇକି ଦେଖାଉଛି ଯେ ଆମର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ କ୍ଲିଅର୍ ହେଲା କି ନାହିଁ। ତ ଏ ଜିନିଷ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଫିଲିପ୍ସର ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଥାଏ ଏବଂ ଯଦି ତା ଦେହରେ ଏମିତି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଉଥାଏ ତାକୁ ଆପଣ ଏମିତି ଭାବରେ ଠିକ୍ କରିପାରିବେ। କୌଣସି ବି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟେଡ଼୍ ଚାଲିବ। ତ ଅଧିକା ବୁସ୍ ଖାଇଗଲେ ଆପଣ ସେ ସାଫ୍ଟକୁ ହଲେଇବେ, ଦେଖିବେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ସାଫ୍ଟ ଏକର ସେକର ହେଉଥିବ ତ ତା ଦେହରେ ଆପଣ ନୂଆ ବୁସ୍ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବେ। ତ ଆ ଦେହରେ ବୁସ୍ ଚେଞ୍ଜ କରିବା କୌଣସି ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ। ଆଉ ମୁଁ ମଧ୍ୟ ବୁସ୍ ଚେଞ୍ଜର ଭିଡ଼ିଓ ମଧ୍ୟ ରଖିଛି, ଆପଣ ଚ୍ୟାନେଲର ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟକୁ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଏବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫିଟିଂ କରିକି ଦେଖାଉଛି। ତ ଗୋଟାଏ ଜିନିଷ ମାର୍କ କରିଥିବେ ତ ଫିଲିପ୍ସ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟେ ଅଛି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଗୋପି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର। ତ ଏ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡରରେ ଆପଣଙ୍କର କପୁଲର ଥ୍ରେଡ୍ କପୁଲର ପ୍ରାୟ ଲାଗେ ହେଲା। ତ ଏ ଯେଉଁ ଥ୍ରେଡ୍ କପଲରକୁ ଖୋଲିବା ପାଇଁ ଆପଣ ଏମିତି ହିଁ ପଛପଟେ ପ୍ଲାସ୍ରେ ଧରିକି ତ ଏ ଥ୍ରେଡ୍ କପଲରକୁ ଖୋଲି ପାରିବେ ଏବଂ ଭିଡ଼ି ବି ପାରିବେ। କାରଣ ଆଉ ପ୍ରତି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡରରେ ଯେଉଁଟା ନର୍ମାଲ୍ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଆମର ଯାହା ବି ଥାଏ ତ ସେଥିରେ ଆମର ପୁସ୍ ବାଲା କପଲର ଲାଗିଥାଏ। ତାକୁ ଆପଣ ପେଚକସ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ଟେକି ପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପୁସ୍ ବାଲା କପଲର କେମିତି ଲାଗେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖେଇଛି, ଚ୍ୟାନେଲରେ ଯାଇ ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଆଶା କରୁଛି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚୟ ଭଲ ଲାଗିବ ଏବଂ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଏମିତି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡରରେ ଏମିତି କିଛି ସାଉଣ୍ଡ ଆସୁଥାଏ ତ ତାକୁ ଆପଣ ମୋବିଲ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ଠିକ୍ କରିପାରିବେ। କୌଣସି ଆଧାରେ ଅସୁବିଧା ହେବାର ନାହିଁ, ବହୁତ ଦିନ ଯାଏଁ ଚାଲିବ। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ବୁସ୍ ଅଧିକା ଖାଇଯାଇଥାଏ ତାହେଲେ ସେ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବୁସ୍ ବି ଚେଞ୍ଜ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। କାରଣ ମୋବିଲ୍ ଦେଲା ପରେ ବି ଆପଣଙ୍କର ସାଉଣ୍ଡ ହିଁ ଆସିବ, କିନ୍ତୁ ଆ ଦେହରେ ଆଉ ଜମା ସାଉଣ୍ଡ ଆସିବନି। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫିଟିଂ କରିସାରିଲିଣି, ଆପଣଙ୍କୁ ଚଲେଇକି ଦେଖାଉଛି। ଯଦି ଆପଣ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ବିଷୟରେ ଅନ୍ୟ କୌଣସି ଫଲ୍ଟ ହେଇଛି କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର ଅନ୍ୟ ଯେକୌଣସି ଫଲ୍ଟ ଅଛି ଯଦି ଆପଣ ଜାଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତା'ର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ତ ଆପଣ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାଇ ପାରିବେ। ତ ଭିଡ଼ିଓଟି ଯଦି ଭଲ ଲାଗିଥାଏ ଭିଡ଼ିଓକୁ ନିଶ୍ଚୟ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ ଚ୍ୟାନେଲକୁ